नमस्कार आपण मानकु गोटे काश सिरप विषय आलोचना करने को जाऊँगी। ये हूँ छोट पिला माने बा चिल्ड्रेन्स कफ सिरप बोली कहुए। ये हूँ रालसन कंपनी जहाँ को कहती कफरेस्ट कफ सिरप। ये जदि यही कफरेस्ट सिरप को लक्षण आसिले यहाँ ख्या जाए मेन करी छोट पिला मानकर प्रथमतः ड्राई कफ, कोपिंग कफ, ब्रोंकाइटिस आउ ब्रेथलेसनेस यदि काशी काशी बेदम हो पड़ती अणनिश्वास हो पड़ती ता सहित कोपिंग कफ जहाँकि काशी काशी लहरा काश बा लटा काश हुए मेन करी छोट पिला क्षेत्र में देखा जाए था। छोट पिला माने जदि काश जनित रोग रे पीड़ित होते ताले सिरपटी सेवन कले निश्चय काशरू मुक्ति पाइपर। ये काश सिरप जहाँ को चिल्ड्रेन्स कफ सिरप बोली कहती ये रालसन कंपनी बहुत भल कफ सिरपटी ना होची कफरेस्ट कफ सिरप। ये विषय आलोचना करिया पूर्व आपण माने चैनल को जदि सब्सक्राइब करना ताले सब्सक्राइब करनी आउ जदि ये वीडियोटी आपण मानकु भल लगे ताले लाइक करी अन्य मानकु शेयर कर। चिल्ड्रेन कफ सिरपटी केभली होईछि आपण माने देखंतु ये कफरेस्ट चिल्ड्रेन्स कफ सिरप यार कंपोजिशन आपण मानकु कहबी डोजेस भी कहबी केमती कोन डोजेस कि बड़ी भाग खाई परिवे पिला माने। यार कंपोजिशन होछि जस्टिसिया आजेडिक्टा, ओसिमम, ड्रोसेरा, इपिकाट, एंटिमटाट, मैग्नीशिया फस, फेराम फस, नेट्रम सल्फ, कैलीम्यूट, कैलीसल्फ यही सब मेडिसिन मिश्रण रे एक कफ सिरप प्रस्तुत होगी। आपण माने एक कफ सिरप ता डोजेस गुड़ाक मुझे कहीदे आपण मानकु प्रायतः चिल्ड्रेन डोज है गोटे गोटे चामच करी दिन को 3 थर खाइबे 2-3 चामच पानी सहित ता सहित आपण मानकर इम्प्लांट जे चिल्ड्रेन्स माने ताटे छोट पिला माने वर्षकर तलक पिला जो माने अछंती से मानकु आधा चामच करी गोटे चामच पानी सहित मिसई दिन को 3 थर खाई परिबे। ये कफ सिरप किभली डोजेस भी आपण मानकु कहले किभली खाइबे कोन केमती करिवे ता सहित डोजेस आपण माने डोजेस तो जानले कंपोजिशन भी जानले आर रेट मध्य आपण मानकु कहि दउची। ये होची आपनकर पैक होची आपण 115 ml तार मूल्य होची 100 टंका 100 टंका दाम। आर भी छोट पैक भी आसुची 30 ml पैक भी आसुची। देखंतु ए कफ सिरप कि भଳି होची ओपन कर देला परे देखंतु ए सिरप एटा होची 115 आपण माने देखंतु एटा तो 115 ml आपण तो जानिले कंपोजिशन जानिले आ डोजेस गुडा को जानिले आ एई पैक रे आसुची आ दुईटा पैक रे आसुची। प्रथम पैक होची 115 ml जार मूल्य होची 100 टंका आ द्वितीय पैक होची 60 ml देखंतु एई तार छोट पैकटा आ 60 ml आसुची आ दाम होची 65 बा 65 टंका। आपण ए दुईटी भितर जेकोसी परचेस करी पिला को दिंतु निश्चय ये काशर समस्या दूर हो पार। ठीक अच्छे ये सब आप तो जानिले ता सहित ये रखुची। नमस्कार।